हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बहुत मज़े की आप लोगों के साथ एक डिश जो है वो शेयर करने वाली हूँ, जो कि मैं आज बना रही हूँ। जैसे कि माशाल्लाह से हमारी एनिवर्सरी है और एनिवर्सरी हमने अभी करनी नहीं, इंशाल्लाह 8-10 दिनों तक कुछ सोच रहे हैं, वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो अभी फ़िलहाल आज जैसे 23 तारीख है, तो 23 डेट को हमारी माशाल्लाह से एनिवर्सरी आई है। माशाल्लाह से हमारे पूरे 2 साल कंप्लीट हो गए शादी को। तो मैंने सोचा चले कुछ खुशी है तो कुछ मीठा हो जाए। तो उसके लिए मैंने टीम सैलड बनाने लगे, जो कि माशाल्लाह से आप लोग बहुत स्पेशल जगह से आप लोग खाते हैं, वो वैसी ही मैं बनाऊँगी। माशाल्लाह से सारे इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं वो मैं उसके अंदर ऐड करूँगी और आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, वो भी मेरे स्टाइल में। आप लोगों ने ऐसी कभी ना देखी होगी, सिंपल फूड वाली आप लोगों ने देखी होगी। जो कि मैं बनाने जा रही हूँ वो बहुत स्पेशल है और मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। उससे पहले आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें और कमेंट करके भी मुझे प्लीज़ बताइएगा कि मेरी आज की आप लोगों को डिश कैसी लगी। और छोटा सा भी लोग है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो चलिए जी बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखाऊँ कि उसके अंदर मैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डालने वाली हूँ और आप लोग देखें और ज़रूर ट्राई करिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले आप लोगों को नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे, आप लोग सारा लुक ये जो है सब कुछ देख लें पहले, बाद में मैं आपको बताती हूँ। अच्छा जी, ये मैंने माशाल्लाह से ले लिया है जी 2 बड़े अनार। तो ये मैंने ले लिए हैं एप्पल, ये है जी आम, अंगूर और ये है बनाना, ये है जी आड़ू, पीच सॉरी। तो ये है जी मेरे पास बड़ी जो नाशपाती होती है वो है, और कुछ मैंने मैक्रोनी थी वो बॉईल की है, वो भी इसमें लाजमी डलती है। जो क्रीम सैलड होता है उसमें ये चीज़ें लाजमी डलती हैं। और कुछ मेरे पास जो ये गार्निश के लिए बादाम है और ये मुरब्बे हैं सारे ग्रीन और ये रेड कलर में, और कुछ कीनों के छिलके हैं, और जो ये है ऑलपर की जो क्रीम है इसमें डालूँगी ऑलपर्स। तो उसके बाद मैंने ये लिया है शुगर पाउडर। तो इसमें दाने वाली शुगर नहीं डालते, इसमें पाउडर ही डालते हैं। तो ये आप लोगों के सामने एक मैंने बड़ा बाउल ले लिया, 2 मैंने चम्मच लिए मिक्स करने के लिए। तो आप लोग ध्यान से देख लें कि इसमें क्या क्या डालना है, ठीक है। तो आए जी बनाना स्टार्ट करते हैं। जी आए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक ये बड़ा बाउल ले लिया, उसके अंदर जी मैं ये फ्रूट डालने वाली हूँ। सबसे पहले ये मैं फ्रूट डालूँगी, ठीक है जी। तो ये सारे फ्रूट हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। ये देखिए ऑलमोस्ट ये सारे फ्रूट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, तो आप लोग देखते जाइए। तो ये फ्रूट्स मैंने सारे इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसके अंदर मैं ये अनार भी डाल दूँगी, ठीक है जी। इसको थोड़ा सा मिक्स करती हूँ। उसके बाद मैं ये जी इसमें ये मैक्रोनी भी डाल दूँगी जो मैंने बॉईल की है, ये आपके सामने है। ये मैक्रोनी का ये होता है कि जुड़ जाती है, इसको आप थोड़ा सा हल्का सा अलग अलग कर लें हाथों के साथ। ये भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, ठीक है जी। तो इसको भी करते हैं मिक्स। तो उसके बाद ये मैं पाउडर जो शुगर है वो डाल रही हूँ। आपकी मर्ज़ी है, आप लोग जितना पाउडर शुगर इस्तेमाल करते हैं, कई लोग कम करते हैं, कई लोग ज़्यादा करते हैं। तो आपकी मर्ज़ी है, ये चॉइस है आपकी, जो आप लोग भी कम या ज़्यादा लेना चाहें। तो मैं सिर्फ बराबर डालूँगी, ना ज़्यादा ना कम। जितनी हम लोग यूज़ करते हैं मैं उतनी डालूँगी इसके अंदर। तो इसको मैं करती हूँ मिक्स। देखें माशाल्लाह सारे फ्रूट्स का कलर बहुत खूबसूरत आ रहा है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा, मेरे साथ शेयर करिएगा कि आपने ये बनाई कि नहीं। तो मुझे कमेंट करके भी बताइएगा। अच्छा जी, अब हम इसमें ये सबसे मेन जो चीज़ है वो डाल रहे हैं ऑलपर्स की क्रीम। तो ये इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ। तो ये भी आपकी मर्ज़ी है, आप लोग जितनी डालना चाहें।
चम्मच के साथ बड़ी प्यारी इसकी मिक्सिंग हो जाती है। तो ज़्यादातर इनको 2 चम्मच के साथ ही मिक्स करना चाहिए। तो हमारी जो ये क्रीम सैलेड है वो तो माशाल्लाह से हो गया रेडी। अच्छा जी, माशाल्लाह से हमारी क्रीम सैलेड देखें आपके सामने है, कितनी प्यारा इसका लुक आया है, देख सकते हैं माशाल्लाह से। अब इसके ऊपर जो हम गार्निश करेंगे वो मैं ये बादाम, कीनों के छिलके और ये जो मुरब्बे हैं मेरे पास रेड और ग्रीन कलर में, वो इसके ऊपर गार्निश करूँगी। तो वो सब आपके सामने ये देखें जी, माशाल्लाह से फाइनल लुक देखते हैं आप लोग। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरे साथ भी शेयर करिएगा। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। छोटा सा व्लॉग है, छोटी सी वीडियो है, और मेरी बेटी का भी ड्रेस माशाल्लाह से देख लें। माशाल्लाह से आज मैंने इसका न्यू ड्रेस ये वाला सिलाई किया है, तो अभी सेलिंग करके ही है बाहर से। और अच्छा जी, माशाल्लाह से हमारी तो ये पूरी रेडी हो चुकी है। तो जिसने भी खानी है मुझे कमेंट करके बताएं। तो ओके जी, देखते हैं अब। ओके जी, आज की छोटी सी वीडियो, उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी छोटी सी रेसिपी अच्छी लगी होगी। छोटा सा व्लॉग था, आपके साथ मैंने शेयर की अपनी रेसिपी, और उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। और मेरे स्टाइल में जो मैंने बनाई है आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आज की मेरी वीडियो कैसी है। और मेरा तो दिल कर रहा है मैं जल्दी से खा लूँ। तो ठीक है जी, आज की वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म कर रही हूँ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।